अफ्रीकन ट्राइब्स को पानी के लिए तरस जाना पड़ता अगर ये पेड़ ना होता तो, बिकॉज वहाँ बारिश बहुत कम होती है। इस पेड़ का नाम बाओबब है, जो उनके लिए कुदरत का भेजा हुआ एक अनमोल तोहफा है, क्योंकि ये पेड़ अपने अंदर 17,000 से 1,00,000 लीटर तक पानी स्टोर करके रख सकता है, जो पूरे गाँव के लोगों के लिए काफी है। इस ट्री का होलो इंटीरियर रेनी सीजन में पानी से भर जाता है, और जो पानी ये स्टोर करता है वो फिल्टर्ड वाटर से भी ज्यादा प्योर होता है, और अगर इसे डैमेज ना किया जाए तो ये 6,000 साल तक जिंदा रह सकता है।